हेलो फ्रेंड्स, इसमें मेरी खकार है। और इस खकार मैं आपको खकार दिखाता हूँ। ये खकार है मेरी। और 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 इस खकार को मैं कुत्ते के ऊपर फेंकूंगा। फ्रेंड्स फ्रेंड्स तैयार रहिए फ्रेंड्स। कुत्ते की खेल जाएगा कुत्ता मेरी खकार से। मेरी खकार छोड़ के भाग गया और कुत्ता फाइट है यहाँ पे